तो आज हम लोग खेलने वाले हैं पहली बार लास्ट पायरेट। मैंने ये गेम खेली हुई है तो मुझे पता है, क्योंकि मैंने इसमें बहुत ज़्यादा कमेंट कर लिया और आप लोग को मैंने सरप्राइज भी दे दिया। और तो मैं अभी यहाँ पे से अपनी एक स्वेड निकाल लेता हूँ और ये वाला हथियार निकाल लेता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो अभी मैंने ये इसको अंदर रख देता हूँ और इसको बाहर निकाल लेता हूँ। यार ये क्या ग्लिच है भाई। ऑटो सेविंग ओके वगैरह तो फाइनली हट चुका है और इसके अंदर से भी मुझे ये निकालना है। गन पाउडर को मैं रख देता हूँ अंदर और तो मुझे ना चीज लेनी पड़ेगी इसके अंदर, ठीक है बिल्कुल। तो अभी इसके अंदर से मैंने ये पोक चॉप ले लिया क्योंकि इसी से अपन को क्रैकन को बुलाना है। तो अभी क्रॉसबो को अंदर करता हूँ, इसको बाहर करता हूँ और इसको अंदर। तो गाइस तो अभी मैं आपको मिलता हूँ बैंडेज बनाने के बाद। तो गाइस अपन ने बैंडेज को तो क्राफ्ट होने के लिए रख दिया है। तो उसके से पहले अपने को ना आर्मर, अरे ये मैं कहाँ गया। तो इसलिए मैं सबसे पहले बुलेट प्रूफ जैकेट पहनूंगा और ये हेलमेट ये पहन लूँगा। तो इससे क्या होगा कि मेरा हेल्थ 120 हो चुका है और अभी ये भी क्राफ्ट हो ही रहा है। तो इसके बाद सबसे पहले नहीं ये तो वहीं से लगाएंगे ना। और गाइस क्रैकन जब आएगा ना तो गाइस बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा उसे देखने में। तो इसे रखते हैं यहाँ, मेटल को करते हैं अंदर, क्रॉसबो को करते हैं बाहर, नाइफ को करते हैं अंदर, इसे करते हैं बाहर।